हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आइए आज हम आपको ड्राई एंड वेट कफ के लिए होम्योपैथ मेडिसिन बताते हैं। ड्राई एंड वेट कफ के लिए आपको अल्फा कफ सिरप का यूज करना है। इस सिरप में 10 मेडिसिन का यूज किया गया है, जिसका इस्तेमाल करने से आपकी खांसी तुरंत ठीक हो जाएगी। हमने अपने कई पेशेंट को दिया है और उन्हें तुरंत रिलीफ मिला है। इस अल्फा कफ सिरप से एक्यूट एंड क्रॉनिक दोनों केसेस में मरीज बिल्कुल ठीक हो गए हैं और इसका इस्तेमाल आपको कैसे करना है ये हम आपको बताते हैं। अल्फा कफ सिरप में आपको 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच दोपहर और 1 चम्मच रात को लेना है। इसे लेने से आपकी खांसी तुरंत ठीक हो जाएगी। थैंक यू।